Hello students, hope you all are doing well. Last week we have started first chapter, food. Where does it come from? Few contents we have already discussed. Remaining contents I am taking it today. Food habits of animals, special group of animals, food chain. Now, interdependence. How humans, animals and plants are dependent on each other. That we will discuss later. Eating habits of animals. Animals cannot prepare food on their own and so are dependent on plants. Some animals eat plants directly while some eat animals which feed on the plants. So, directly or indirectly, all animals are dependent on plants. Now, food habits of animals. Depending on the food the animals eat, they can be classified into different groups: herbivorous, carnivorous, omnivorous, parasites and scavengers. Now, herbivores. Herbi means jadi booty. Jadi booty is a part of a plant. So, herbivores are those animals that eat only plants. For example, cow, deer, elephant, that you can see in the images also. Herbivore teeth. As we know that herbivores are the animals who can chew the food easier. So, they are having flat teeth. What kind of teeth they have? Flat teeth. Carnivores. Carni means flesh, mass. Carnivores are those animals that eat only flesh. For example, tiger, lion and many more. Carnivore teeth. What kind of teeth these animals have? Carnivores are the animals that are having sharpened teeth. They are not able to chew the food. They just swallow the food. They tear off the flesh, divide it into pieces and swallow it. Now, we have switched upon omnivores. So, before discussing about omnivores, can you tell me the meaning of omni? Omni means both. I hope omnivores, before omnivores we are discussing about carnivores and herbivores are clear to you. So, omnivores are those animals which includes the feature of both carnivores and herbivores animals. So, these are the animals that are able to eat plants and animals. What is the best example for this? We humans. Others are most bears, raccoons, most primates, seagulls and other birds. Seagulls are those animals lives in ocean. Now, the next slide we have switched on, that is omnivore teeth. What kind of teeth they have? We have already discussed about the meaning of omni and what are omnivores animals, that we have already discussed. So, what kind of teeth they have? Can anybody tell me? Yes. Hum ye already discuss kar chuke carnivores and herbivores. Both are included in this omnivores. Jo bhi features carnivores and herbivores ke, dono hi features omnivores animals ke andar aate hain. So it means herbivore animals ke jo teeth hain and carnivore animals ke jo teeth hain, dono hi tarah ke teeth omnivore animals carry karte hain, right? Yeah. So
Herbivores are those animals which are having flat teeth so that they can chew easily. And what were carnivores? What kind of teeth they have? Carnivores are animals that are having sharpened teeth so that they can swallow the food. Now we are talking about omnivores. The sharp teeth that are in the front of the mouth, which allow omnivores to bite into pieces of meat. And the flattened teeth that are behind the sharpened teeth that you can see in the figure also, which allow them to chew all the food. Now, scavengers. Scavengers are animals that eat other dead animals. In simple words, if I say, they consume the dead bodies of the animals and helps to keep the surroundings clean. अगर मैं इसे और सिंपल वर्ड्स में बताऊं, जो एनिमल्स ऑलरेडी डेड हो चुके होते हैं किसी भी रीजन से, चाहे उन्हें हंट किया गया है या वो किसी भी रीजन से, एनवायरमेंटल रीजन से वो डेड हो गए हैं, जिस भी रीजन से एनिमल्स डेड हो गए हैं, स्क्वेंजर्स वो एनिमल्स हैं जो ऑलरेडी डेड एनिमल्स का फ्लैश को कंज्यूम करते हैं. सो इट्स बेनिफिशियल फॉर द एनवायरमेंट ऑल्सो. अगर एनिमल्स डेड एनिमल्स के फ्लैश को नहीं कंज्यूम कर पाते तो उस फ्लैश को जो हमारे एनवायरनमेंट को पॉल्यूट कर रहा है उससे नंबर ऑफ डिजीजेस कैन बी क्रिएटेड. एयरबॉर्न डिजीजेस कुछ भी हो सकती है. सो दे आर आल्सो कॉल्ड एनवायरनमेंट क्लीनर. फॉर एग्जांपल क्रो, जैकल, ईगल, वल्चर एंड हाइना. नाउ अनदर स्पेशल ग्रुप ऑफ एनिमल्स, पैरासाइट्स. Parasites are plants or animals that live on or in a host, getting their nutrients from that host. So, please read the first line again, that is on your screen. These are plants or animals that live on or in a host, getting their nutrients from that host. Wo plants or animals jo होस्ट के अंदर रहते हैं या बाहर रहते हैं अपनी रिक्वायरमेंट्स को, अपने फूड को लेने के लिए. अब अनदर नेक्स्ट टर्म इज यूजिंग हियर, होस्ट. होस्ट इज एन ऑर्गेनिज्म दैट सपोर्ट्स अ पैरासाइट. फॉर एग्जांपल होस्ट क्या है? सपोज मेरा बर्थडे है, मैं पार्टी ऑर्गेनाइज कर रही हूँ, सो आई एम अ होस्ट. जिन गेस्ट को मैं इनवाइट कर रही हूँ अपने बर्थडे के लिए, दे ऑल आर काइंड ऑफ पैरासाइट. वो आ रहे हैं, जो भी मैंने उनके लिए फूड प्रिपेयर किया है, फन एक्टिविटीज़ किए हैं, वो सब आए, किया, बर्थडे सेलिब्रेट किया और वो चले गए. दे वर गेस्ट के आए और चले गए. बट पैरासाइट आर दैट काइंड ऑफ गेस्ट जो एक बार आ जाते हैं तो वो जाते नहीं हैं. दे आर लाइक परमानेंट गेस्ट. जब तक आप उनको क्योर नहीं करोगे, जब तक आप उनको फोर्स नहीं करोगे जाने के लिए, वो तब तक नहीं जाएंगे. तो होस्ट इज ऑलवेज हार्म्ड बाय द पैरासाइट. जब गेस्ट ज़रूरत से ज़्यादा टाइम के लिए रुक जाते हैं तो डेफिनेटली होस्ट जो है उनसे हार्म हो जाते हैं. एंड पैरासाइट आर दोज काइंड ऑफ गेस्ट. समटाइम द रिलेशनशिप इज न्यूट्रल. नाउ काइंड ऑफ पैरासाइट्स, एक्टोपैरासाइट्स एंड एंडोपैरासाइट्स. नाउ अगेन स्टूडेंट्स माइट थिंक, मैम दीज आर वेरी डिफिकल्ट टर्म्स, हाउ कैन वी लर्न दिस? सो दीज आर नॉट डिफिकल्ट स्टूडेंट्स. आई कैन टेल यू, आई मेक इट सिंपल फॉर यू. एक्टो, एक्टोपैरासाइट्स, एक्टो मीन्स आउटसाइड, एंडोपैरासाइट्स, एंडो रिलेट्स टू इनसाइड. सो ectoparasites are those parasites that live outside the body. For example, you might have heard about lice. Lice, जुए, जो हमारे hairs में रहते हैं और वो इतनी ज़्यादा हो जाती हैं कि mothers बहुत परेशान हो जाती हैं कि हमारे बच्चों के hairs में lice आ गई हैं, जुए आ गई हैं. तो उनको cure करने के लिए वो लोग मेडिकेयर का यूज़ करते हैं, right? तो What are that kind of parasite? They are called ectoparasites, जिनकी वजह से हमें, उन lice की वजह से हमें itching, rashes होने लगती हैं. Now endoparasites.
एंडोपेरासाइट्स वो पेरासाइट्स हैं जो हमारी बॉडी के अंदर रहती है. एनी गेसेस? ओके, सो आई गिव यू एन एग्जाम्पल. एंडोपेरासाइट रिलेट्स टू वॉर्म्स. यू माइट हैव हर्ड स्मॉल चिल्ड्रन हैव वॉर्म्स इन देयर स्टमक एंड ड्यू टू दैट दे आर नॉट एबल टू ग्रो. मदर्स बहुत परेशान हो जाती है कि हमारे बच्चे को भूख भी लग रही है, वो लोग खा भी रहे हैं, बट स्टिल उन प्रॉब्लम कहाँ आ रही है कि उनकी ग्रोथ नहीं हो पा रही है. तो व्हाट दे फाउंड कि उनके पेट में कीड़े हैं, वॉर्म्स हैं, जिनकी वजह से उनके बच्चों की ग्रोथ नहीं हो पा रही है. तो वो जो कीड़े हैं वो बेसिकली क्या कर रहे हैं, जो भी आप लोग फूड कंज्यूम कर रहे हैं वो फूड जो है वो सब उसके सारे न्यूट्रिएंट्स जो हैं वो कौन, वॉर्म्स खा जाते हैं, जिसकी वजह से बच्चों को बैलेंस डाइट नहीं मिल पाती एंड इट अफेक्ट्स देयर ग्रोथ. नाउ व्हाट इज अ फूड चेन? बिफोर डिस्कसिंग अबाउट फूड चेन आई वुड लाइक टू आस्क यू, डू यू नो द मीनिंग ऑफ चेन? चेन इज बेसिकली अ कनेक्टिविटी दैट इज अ लिंक अप फ्रॉम वन एंड टू अनदर. नाउ हेयर इज अ फूड चेन. अ फूड चेन इज अ पाथ बाय विच एनर्जी पासिस फ्रॉम वन लिविंग थिंग टू अनदर. एक जगह से दूसरी जगह जब एनर्जी पास की जाती है दैट इज कॉल्ड चेन. एंड जब हम फूड की बात कर रहे हैं इट मीन्स इट्स अ फूड चेन. फूड चेन बेसिकली टेल्स अस द रिलेशनशिप बिटवीन एन ऑर्गेनिज्म. बेसिकली हमें फूड चेन ये बताती है कि दो ऑर्गेनिज्म के बीच में या एक चेन के बीच में एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंसी कैसे है, कैसे वो एक दूसरे के अंदर रिलेशन क्या है, कैसे वो डिपेंड करते हैं. मीन्स अ फूड चेन शोज द इंटरडिपेंडेंस ऑफ एनिमल्स इन नेचर. डू यू नो अ फैक्ट? ओके, आई टेल यू वेरी इंटरेस्टिंग फैक्ट अबाउट दिस. ऑल फूड चेन बिगिन विद ग्रीन प्लांट्स दे बिकॉज दे एक्ट एज प्रोड्यूसर्स. हमेशा जो ग्रीन जो भी फूड चेन्स होंगी वो हमेशा आपके ग्रीन प्लांट से ही स्टार्ट होंगी. आप कोई भी चेन देख लीजिए, किसी भी बुक में देख लीजिए, क्योंकि तो बेसिकली जो सब सभी एनिमल्स हैं वो किस पर डिपेंड करते हैं, प्रोड्यूसर्स के ऊपर. नाउ व्हाट इज इन द फूड चेन? प्रोड्यूसर्स, कंज्यूमर्स, डिकम्पोजर्स. वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड अबाउट प्रोड्यूसर्स. एंड वन मोर थिंग दैट आई वुड लाइक टू टेल यू, फूड चेन कुछ लोग ये सोचते हैं शायद हम लोग फूड चेन का पार्ट नहीं है, बट इट्स नॉट लाइक दैट. हम अर्थ के किसी भी कॉर्नर पर हैं, हम दुनिया के किसी भी कॉर्नर पर हैं, वी आर अ पार्ट ऑफ अ फूड चेन. इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि हम इंडिया में हैं, फॉरेन में हैं या किस कॉर्नर पे हैं. द मेन थिंग इज वी आर अ पार्ट ऑफ ए फूड चेन. वी हैव डिस्कस अबाउट प्रोड्यूसर्स. नाउ ओके, लेट्स सी द एग्जाम्पल्स ऑफ फूड चेन्स. फर्स्ट वन, ट्रीज, डियर, लायन. एवरीथिंग इज क्लियर इन दिस पिक्चर. डियर इज अ हर्बीवोर एनिमल यूज टू टेक ग्रीन प्लांट्स, सो इट्स इट डिपेंड्स ऑन ट्रीज. लायन इज अ कार्निवोर एनिमल यूज टू ईट फ्लैश ऑफ एनिमल, तो डिपेंड ऑन डियर. सो वॉट बेसिकली इट कंक्लूड्स, लाइन डिपेंड्स ऑन डियर, डियर डिपेंड्स ऑन ट्रीज. ट्रीज अगेन यू कैन सी ट्रीज इज अ प्रोड्यूसर. टू मोर एग्जाम्पल्स आर गिवन हेयर, तो ये मैं चाहती हूँ कि आप सॉल्व कीजिए. इफ यू फाइंड एनी काइंड ऑफ प्रॉब्लम देन यू कैन डिस्कस इट विथ. नाउ प्रोड्यूसर्स, प्रोड्यूसर्स प्रिपेयर देयर फूड बाय द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस. प्रोड्यूसर्स कौन है, नाम से ही पता लग रहे हैं. प्रोड्यूसर्स मीन्स हु प्रोड्यूसेस बाय द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस. नाउ व्हाट इज फोटोसिंथेसिस? द प्रोसेस बाय विच प्लांट्स मेक देयर फूड बाय यूजिंग लॉज. नाउ अगेन वन मोर टर्म इज यूजिंग हेयर, लॉज. एनी गेसेस? ओके,
L is light, A air, W water, S soil. Light, air, water and soil. So, a figure is given here, what it describes. The roots of the plants absorb the water and minerals from the soil. Another one, plants are taking carbon dioxide from the environment and also they are using light energy from the sun and preparing the food. And what it produces? It produces oxygen. Now, consumers. If I ask about consumer, who are consumers? Are you able to answer? Confused? Okay, you have already done this. Read the first line which is on your screen. They cannot make their own food, but they depend on plants for their survival. Consumers are of three kinds. Get it? Herbivores, carnivores, and omnivores that we have already discussed. Now, decomposers. They are the microorganisms. They break down the dead parts of animals and plants into minerals which get absorbed in the soil. Bahut chote chote organism hote hain. Micro means bahut chote chote. They break down the dead parts of animals and plants. Microorganism, plants or animals ke dead parts ko break karke kis mein decompose jata hai? Minerals mein. और उन मिनरल्स में डिकम्पोज होने के बाद सॉइल उनको एब्जॉर्ब कर लेती है. किसके थ्रू एब्जॉर्ब करती है? थ्रू द रूट्स. फॉर एग्जांपल फंगाई एंड बैक्टीरिया. नाउ हाउ ह्यूमन बीइंग्स डिपेंड्स ऑन प्लांट्स. मेनी ऑफ द एग्जांपल वी नो एंड फ्यू ऑफ अस वी कैन सी इन द स्लाइड. फूड, ऑक्सीजन, फ्यूल, शेड, वुड, पेपर, मेडिसिंस, रबर, resin adhesive, hay and thatch. Resin and adhesive, it's like a glue. Hay and thatch, ghas phoos. Now, how human beings depends on animals? They depends on animals for food, leather, wool, beast of burden, pets and pest control. Thank you so much. If you have any kind of problem, you can tell me and you can leave your comment.